दोस्त एक साइलेंट मिस्टेक होती है जो बहुत से राइडर करते हैं और इसको बोलते हैं क्लच का बैंड बजाना। सच में बैंड बज जाती है क्लच की। इसको बोलते हैं क्लच राइडिंग। क्या बोलते हैं? मतलब चलती बाइक में सिर्फ हाफ क्लच पकड़ के रखना। राइडर को लगता है कि बाइक स्मूथ हो जाएगी, लेकिन होता इसका उल्टा है। पर रियलिटी में क्लच प्लेट फ्राई हो जाती है। हाफ क्लच, एक्स्ट्रा हीट, पुअर पिकअप, इंजन स्ट्रेच और क्लच लाइफ हाफ। सिंपल रूल, बाइक को या तो फुल क्लच दो या फुल रिलीज दो। बीच का हाफ जोन सिर्फ गियर शिफ्टिंग के टाइम के लिए होता है। अगर तुम सिटी ट्रैफिक में बार बार क्लच, हाफ क्लच यूज करते हो तो तुम अपनी बाइक को जिम वर्कआउट करा रहे हो। स्मूथ थ्रॉटल, करेक्ट गियर, नो नीड फॉर हाफ क्लच, बाइक ऑटोमेटिकली स्टेबल हो जाएगी। रियल राइडर क्लच को रिस्पेक्ट देते हैं, यूज टॉर्क नहीं करते। फॉलो कर लो नेक्स्ट टिप और भी काम की, और ऐसी टिप आपको आगे और कोई देने वाला नहीं है। फॉलो कर लो।